देखिए किस तरह गुरु रंग देव जी ने बख्शिश लई, किस तरह गुरु रामदास जी ने बख्शिश लई गुरु नानक दी। गुरमुखो सारे गुरुआ ने बचन मन के बख्शिश लई। जेको बचन कमावे संतन का सब गुर प्रसादी तरिए। बचन मन ने तपा सिर तप है, तप करके नहीं इन्ना कुछ मिल सकता, सिर्फ बचन करके मिले। धन गुरु अंगद देव जी महाराज, बाबा श्री चंद जी बड़े तपी सन, धन जो बड़े सत्कार जो बाबा श्री चंद इन्ने तपी सन कि जो कद मूह सत हो जाता से। पर गुरमुख गुरु नानक के वचन नहीं कमा सके। और बाबा लड़ा जी मूटी जे दुकानदार देवी दे पाशक वो वचन मन के दूसरे गुरु नानक बजे। इस तरह गुरु अमरदास जी सेवा करके गागर पाने की टो के तीसरे गुरु नानक बन गए। गुरमुख आओ आप देखिए कि किस तरह महाराज की बख्शिश हुई। कहते ने
ਇਹ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਅਖੀਰ ਤੇ ਬਾਬਾ ਦਾਤੂ ਜੀ ਬੜੀ ਈਰਖਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰਗੱਦੀ ਜੋ ਹੋਈ ਗਈ ਬਾਲਕ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਬਣ ਗਏ, ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਬਣ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਜੀ ਦੇ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਨਿਹਾਲ ਹੋਏ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ 5 ਪੈਸੇ ਨਾਰੇ ਕਰਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਗੁਰਿਆਈ ਬਖਸ਼ੀ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨਾ ਰਹੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ, ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਣ ਜਪਾਓ, ਇੱਥੇ ਵੱਡੇ ਲੜਕੇ ਦਾਤੂ ਜੀ ਅਤੇ ਦਾਸੂ ਜੀ ਈਰਖਾ ਕਰਦੇ। ਦਾਸੂ ਜੀ ਤਾਂ ਸਮਝ ਗਏ, ਮਾਂ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਭਾਈ ਪਰ ਗੁਰੂ ਗੁਰਗੱਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜੱਦੀ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਗੁਣਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਸ਼ਰਧਾ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਆ, ਐਵੇਂ ਜੱਦੀ ਦਾਤ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਕਰੋ। ਛੋਟਾ ਲੜਕਾ ਸਮਝ ਗਿਆ, ਵੱਡਾ ਵਾਲਾ ਦਾਤੂ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ। ਉਹ ਦਾਤੂ ਜੀ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਜੋ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪਾ ਰਹੇ ਸੀ ਅਤੇ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਲੱਤ ਫੜ ਕੇ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਹੱਡ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਮਲ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਲੱਤ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦਰਦ ਲੱਗੀ ਹੋਏਗੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਉਹਦਾ ਲੱਤ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਏ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਅੰਧੇ ਆ ਗਏ। ਗੁਰਮੁਖ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਬੜਾ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਵੀ ਬੜਾ ਸਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਆਪਣਾ ਦੁਰਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਉਹ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਪਿੰਡ ਬਾਸਰ ਕੇ ਆ ਗਏ। ਬਾਸਰ ਕੇ ਆ ਗਏ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਤੋਂ ਉੱਧਰ ਬਾਸਰ ਕੇ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਕੱਚਾ ਮਕਾਨ ਸੀ ਅਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਲਿਖ ਕੇ ਲਾਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹੇਗਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਭਗਤੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹੇ। ਰਾਗ 'ਚ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਅਤੇ ਘੋੜੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਘੋੜੀ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਬਾਕੀ ਵਾਗਿਆ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਆਪਣੇ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ। ਘੋੜੀ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਪਹੁੰਚੀ, ਸਾਰੇ ਬਹਿਬਲ ਹੋ ਗਏ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਗਏ। ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੇ ਜੁਗਤੀ ਵਰਤੀ, ਘੋੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਪਈ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਘੋੜੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਦੇਰ ਜਾ ਕੇ ਗਏ, ਘੋੜੀ ਉਸ ਮਕਾਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅੱਗੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਅੰਦਰ ਆਪਣਾ ਜਪ ਤਪ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਉੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹੇਗਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਪਜ਼ਲ ਹੋ ਗਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਰਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਣ। ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਬੜੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹੇਗਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਕੰਧ ਪਾੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਨਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਕੰਧ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਧ ਪਾੜੇਗਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਬਾਹਰੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਕੰਧ ਪਾੜਨੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਧ ਪਾੜ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਗਏ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਰਾਕ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਧ ਕਿਉਂ ਪਾੜੀ? ਮਹਾਰਾਜ ਸੰਗਤ ਬਿਹਬਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਅਤੇ ਬੜੇ ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਚਲੋ ਹੁਣ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਓ, ਸਾਰੇ ਤਰਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੀ ਵਚਨ ਮੰਨ ਕੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆ ਗਏ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ, ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਦਿੱਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ। ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ, ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਗੁਰਮੁਖ ਆਪਣਾ ਸਥਾਨ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ। ਲੰਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਲੰਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣਾ ਆ ਮੇਰੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਲੰਗਰ 'ਚ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕੇਗਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਹੋਏ, ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੋਏ, ਖੱਤਰੀ ਹੋਏ, ਸ਼ੂਦਰ ਹੋਏ, ਹਿੰਦੂ ਹੋਏ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ, ਸਾਰੇ ਲੰਗਰ 'ਚ ਛੱਕ ਕੇ ਆਓ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋਗੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਹਿੰਦੂ ਤੁਰ ਕੋਈ ਰਾਸ ਦੀ ਮਾਨ ਸੀ, ਮਾਨ ਕੇ ਜਾਤ ਸਭ ਭੇਜ ਕੇ ਜਾਣੋ।
मानस जात जड़ी आ एक ही एक ही रूप आ भावें किते किते किसे देश च रहते ने किसे धर्म के ने पर मानस जात परमात्मा ने एको ही बढ़ाई है तो एक रूप हो सी तो उन्होंने महाराज लंगर इसे चाया सी कि जात पात खत्म कर जेड़ा ईरखा बरो जाता पाता चाहता उन्होंने खत्म कर बहुत वड्डी उन्होंने सोच सी जेड़े भी लंगर चो ओही मेरे दर्शन करे जेड़े लंगर च प्रशादा छक के आएगा कि अपना गरीबी च निम्रता च बन के आएगा अपना सच्चे बन नाल आएगा ये गुरमुख जो हुई तो कई जड़े सी अमीर आदमी कई होर बड़े चंगे जात पात के उच्चे सी उन्होंने जाके अकबर नूं शिकायत करती कि गुरु अमरदास जी तो उन्होंने जात पात ही तोड़ दिती वो तो अमीर गरीब एक करता उच्च कोटि के ब्राह्मण तो शूद्र एक करते ये नवा ही रस्ता चलाया बड़ा कर सब कुछ करके पूरा दिमाग वरते उन्होंने गुरु अमरदास जी ने बुलाया कि आके कचहरी च हाजिर हो दसो भी तुम क्यों ये कानून तोड़िया तो गुरु अमरदास जी आप तो नहीं गए जेठा जी ने भेजा उन्होंने जेठा जी उत्थे गए उत्थे जाके उन्हें सारा समझाया कि गुरु की मर्यादा है या वो चाहते ने हिंदू तुर कोई राजी मानसा जी मानस की जात सब एक ही पहचान हो हिंदू भी गुरु परमात्मा बनाए ने मुसलमान भी परमात्मा बनाए उच्च कोटि के ब्राह्मण भी परमात्मा ने बनाने शूद्र भी परमात्मा ने बनाने सारे चो जोत आ सब में जोत जोत है सोए तिसते चरण सब में चरण होए ऊंच नीच जड़े हौमे करके आ अपनी मन की हौमे जड़ी आ सानू बार बार पाड़ दी आ आत्मा सारे लीक हो जी आ भावें अमीर होए भावें गरीब होए भावें पंडित होए शूद्र होए वो सारे की आत्मा एक रूप आ सुन के बड़ा हैरान होया ये तो गल तो बिल्कुल ठीक है जो हैरान होया तो कहता मैं आप दर्शन कर रहे गुरु साहब जाके इन्ना प्रेम नू लगा तो आप दर्शन कर आया आप आके गां लिखिया सी दस संगत ने कहा महाराज गुरु साहब कहते ने पहले अपना लंगर छको पंगत दे विचों फिर मेरे दर्शन करो अकबर बादशाह मैं संगत दे विच बह के पंगत दे विच बह के अमीर गरीब जिथे सिख छक रहे थे उत्थे प्रशादा छकिया छक के तो फिर अंदर गया उन्हें दर्शन करने वास्ते तां ना उहदा बादशाह दा जिहड़ा इन्ना गरीबी जाके निमाणा होके गया गुरमुखो नहीं तो दोस्तां दा बादशाह आकड़ी जांदा बड़ी ताकत होंदी आ कमाल दी गल है बड़ियां तबाहियां करदे ने औरंगजेब ने तबाहियां कीती तो कहिंदा पाव्या कि अकबर से निमाणा होके वो खुदा परस थी जाके गुरु अमरदास जी को गया बड़े प्रेम आया उन्होंने लगा कहिंदा महाराज लंगर दे वास्ते मैं 20 पिंडां दी अरदास करना 20 पिंड तुहाडे लंगर लई मैं तुहाडे लई हाजिर कर दिंदा तां उन्हां दी आमदनी च लंगर गुरु साहब ने इनकार करता नहीं बादशाह ये बादशाह नाल नहीं लंगर चलना जिहड़े लंगर बादशाह देगा और जिहड़े गरीब अमीर पैसा टका चाढ़ते ने जो कि श्रद्धा करते ने उहदे नाल लंगर चलता श्रद्धा प्रेम नाल लंगर चलता उन्होंने इनकार करता 20 पिंड लैण नूं खैर बेचारा और निराश होया पर उसने कहा जी 20 पिंड मैं देने ने तुसीं नहीं लैंदे तो मैं तुहाडी लड़की नूं दे देना वो फिर लड़की दे नाल लवा गया 20 पिंड ते गुरमुख ऐसा प्रेम इहनूं कहिंदे ने जादू तो अंदर जो आत्मा आ जे आत्मा तुहाडा मन जुड़ जाए तो आत्मा दी शक्ति इन्नी आ सब नामे अगे आन आए जो अंदर नाम वसदा आत्मा उहदे अगे सारे नीम जांदे ने इह आ प्रेम दी लहर खैर उन्होंने फिर उन्होंने पिंड लवाते तो आप फिर बड़े सत्कार ना चला गया गोइंदवाल अपना दातू जी फिर उत्थे बैठे हुए सी महाराज दातू जी ने आ के गोइंदवाल लत मारी तो लत मार के उठ दा दस दस तो ये गुरु साहब का है आके जब लंगर चलाया सारा तो टुक के वापस आया तो गुरमुख इस करके गुरु घर का यह बिरद आ कि जेड़ा ने गुरु घर जाते ने निमाणा होकर जाइए श्रद्धा प्रेम ना जाइए अपना जीवन सफला करिए कहते हैं हिंदू तुर कोई रास दी गुरु गोबिंद सिंह कहते हैं हिंदू तुर कोई रास दी इमाम साहब जी मान के जात सब एक ही पहचान ये बड़ा छोटा होए भावें हिंदू होए भावें मुसलमान होए सारे एक ही रब बसता
इको जोत आ आत्म देव सब में जोत जोत है सोए तेजे चान सब में चान जे ए अवस्था आ जाए सबे कट राम बोले रामा बोले राम बिना कर बोले तो फिर गुरमुखो मेर तेर हट जाती है फिर उसकी अवस्था ब्रह्म ज्ञानी की बनती है वह सारे च अकाल पुरख ही देखता सारे च प्रभु की ज्योत ही देखता है सारे मानस की जात सब देख के पहचान बो जो गुरु साहब ने कहा वो अंदर आ माइन ताइन हट जाती है द्वैत भाव हट जाता फिर सेवा करके अपना जन्म सफल करता गुरमुख आओ अभी भी गुरु साहब दसे हुए पूर्ण चलीए अपना जीवन सफल करिए सब तो वड्डी जीवन की सफलता है पहला दर्जा यह है कहा लिखाए कि जत्थों दे नानक राह पछाण से दहाना की किरत करिए दसवंध कट के गुरु के लंगर ले जाइए ये पहला फिर उन्होंने अगली पौड़ी से चढ़ने वास्ते परमात्मा मिलने वास्ते रस्ता मिलेगा पहला पौड़ी है काल खाए के जत्थों दे नानक राह पछाणे दसवंध जरूर हर एक सिख जरा दसवंध कटे गुरु फिर प्रेम नाल अपना सेवा करे सेवा करके होमे मारे होमे ता मरदी आ तन मन धन साम गुर को हुक्म मनिए पाइए तन भी गुरु का मन भी गुरु तन भी गुरु का जो गुरु कहे हुक्म मनो गुरमुख ना होमे मर्जी आ फिर वह गुरु ना मिल जाता संसार ची आए पई प्रापत बरुप हो रही आ गोबिंद मिलन के तरी हो रही अवर का तेरे कित नकाम साध संगत पुज गए बुरा इंसान जूनी ऐसी आ जिस परमात्मा मिल सकते हैं तो असी इन्हों खा पी के हंडा के चंगे कपड़े पा के दूसरे शहर सुना करके खुआर खराब कर दें बर्बाद कर दें अखीर से महाराज का चलिया जवाड़िया दो हथ छोड़ मारने वेले सब कुछ फिर रोने की होएगा की बनेगा तो गुरमुख इस करके आप आओ गुरु महाराज जी बख्शिश लीए सवेरे अमृत वेले उठीए इनान करके नाम जपीए बाणी पढ़ीए लोगों की सेवा करिए सारी लोगों की सेवा कर गरीबी आती है तो तन मन धन साहब गुरु का हुक्म माने पाइए फिर गुरु के हुक्म च रहिए अकाल पुरख जो करेगा अकाल पुरख के हुक्म च रहिए तो ये करांगे की होएगा फिर साडा सारा गुरु महाराज का बख्शिश होएगी और जन्म सफल होएगा दियो सदिल सी छड़ियाँ जो हो सहज सुमेल वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।